चिरौंजी के पेड़ की छाल को दूध में पीसकर शहद मिलाकर पीने से खूनी दस्त ठीक हो जाता है। चिरौंजी के पेड़ की छाल को दूध में पीसकर शहद में मिलाकर पीने से पेचिश रोग ठीक हो जाता है। चिरौंजी का काढ़ा सुबह शाम पीने से खांसी ठीक हो जाता है। चिरौंजी को दूध के साथ पीसकर लगाने से फोड़े में आराम आ जाता है। चेहरे की फुंसियों पर चिरौंजी को गुलाब जल में पीसकर मालिश करने से चेहरे की फुंसियां ठीक हो जाती हैं। रंग को निखारने के लिए 2 चम्मच दूध में आधा चम्मच चिरौंजी को भिगोकर लेप बनाकर चेहरे पर लगाएं और 15 मिनट के बाद चेहरे को धो लें। यह क्रिया लगातार 45 दिन तक करने से चेहरे का रंग निखर जाएगा। ताजे गुलाब के फूल की पंखुड़ियाँ, 5 चिरौंजी के दाने और दूध की मलाई को पीसकर होठों पर लगा लें और सूखने के बाद धो लें। इससे होठों का रंग लाल हो जाता है और फटे हुए होंठ मुलायम हो जाते हैं।